एज अ कतर एयरवेज कैबिन क्रू हमें कुछ ही लिपस्टिक की शेड्स अलाउड है, जैसे कि डीप रेड, डीप बर्गंडी, वाइन, मरून एंड रेड। व्हाटएवर लुक्स गुड ऑन योर स्किन एंड योर फेस इज़ अलाउड। और उसके साथ साथ हमें कुछ बेसिक मेकअप भी रिक्वायर्ड है, जो कि करना ही है हर फ्लाइट पे जाने से पहले, जैसे कि मस्कारा हो गया, लिपस्टिक, ब्लश, कंसीलर एंड नेल पेंट। दीज 5 थिंग्स आर मैंडेटरी। और आज मैं जा रही हूँ न्यूयॉर्क की फ़्लाइट ऑपरेट करने नाइट में, और मॉर्निंग में मैं मैनचेस्टर से आई थी और अभी इस टाइम मैं सोकर उठ गई हूँ। अपना लंच बोलो, ब्रंच बोलो, कुछ भी बोलो, वो कर लिया है। और उसके बाद हेयर वॉश कर लिया, शावर ले लिया और अपना फटाफट से स्किन केयर भी कर रही हूँ यहाँ पे। और आजकल मैंने अपनी रूटीन में ये फेस मसाज भी ऐड किया है। लेट्स सी अगर कुछ इफ़ेक्ट दिखता है तो मैं बताऊँगी आप लोगों को। बट आज मेरा थोड़ा सा वेट और कम हुआ, ज़्यादा कम तो नहीं, मतलब I think 300 grams only, but still at least I can see some progress. If you like my video, please subscribe to my channel. Thank you.